हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ हरलीन कौर। आज मैं आपके लिए न्यू टॉपिक लेके आई हूँ वैम। ओ आर का टॉपिक है वैम। उसका सम कैसे निकालते हैं वो देखते हैं आज। चलो स्टार्ट करते हैं। ये जो स्टेटमेंट है फर्स्टली, ठीक है, इसे हम सॉल्व करेंगे वैम। देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। लीस्ट को लीस्ट से माइनस करना है। फर्स्टली क्या आ जाएगा, 8 से 4 गए, यहाँ पर पेनल्टी निकल आई 4। नेक्स्ट लीस्ट 6 से 1 गए 5। नेक्स्ट 14 से 10 गए 4। एंड लास्ट में 4 से 2 गए 2। ये निकला इसकी पेनल्टी। ठीक है, ये बैलेंस की प्रॉब्लम है। ठीक है, यहाँ से देखते हैं, यहाँ पर भी ऐसे ही करना है। लीस्ट से लीस्ट 2, फिर से 6 आ गया, 6 12 और 6 हो गया लीस्ट, और इसमें 3 आ गया। ये इसके निकला ही पेनल्टी। और इसमें देखेंगे कि हायर कौन सा है। 6 है ना हायर, इसमें देखते हैं। और इसमें हायर हो गया 6, और इसमें देखेंगे कि लीस्ट कौन सा है। इसमें लीस्ट कौन सा है, 6 है ना, और इधर 8 है और इधर 9 है, और यहाँ पर 0 हो जाएगा। इधर इसकी 8 आ जाएगा और यहाँ पर 1 रह जाएगा। ठीक है, और ये जो रो है ये कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट जो टेबल है उसमें क्या करेंगे, ये एक स्टेटमेंट थी लेकिन मैंने इसे फर्स्ट टेबल बना दिया। ठीक है, और इसमें ये है सेकंड टेबल। इसमें देखते हैं इसमें कैसे करते हैं। इसमें जो F2 है वो कट हो गई, उसमें हम F2 को सेकंड टेबल में हम नहीं लेंगे। और इसकी देखते हैं F1 4 14 और 8। ठीक है, इसमें आएगा 10 16 14, और ये आ गया 2 12 और 4। ठीक है, और डिमांड जो है इसमें क्या थी, इसमें 9 का 1 रह गया और इसमें 1 आ गया। ठीक है, इसकी भी हम फिर से पेनल्टी निकालेंगे। कैसे, 8 से 4 गए 4, इसमें फिर से 14 से 10 गए 4, और इसमें 4 से 2 गए और 2। इसकी पेनल्टी निकल गई रो वाइज। और नेक्स्ट क्या करेंगे, हम कॉलम वाइज निकालेंगे इसकी पेनल्टी। 2 आ गया, इसमें 2 आ गया, और इसमें क्या आ गया, इसमें 4 आ गया। इसकी पेनल्टी निकल गई, यहाँ पे निकल गई। और इसमें देखो 7 1 8 और 18 26 हो गया, और इसमें 5 + 7 14 26 हो गया। ये भी बैलेंस, यहाँ भी बैलेंस हो गया था, यहाँ भी बैलेंस हो गया है। नेक्स्ट हम देखेंगे आगे, इसकी पेनल्टी में हायर कौन सा है। इसकी पेनल्टी में हायर 4 है ना, तो 4 में क्या आएगा, ये 4 वाली हम देखते हैं क्या इसमें ये है सबसे छोटा 4, और इसकी हमने एलोकेशन कैसे करनी है देखते हैं। यहाँ क्या है 14 और यहाँ 18, और इसमें 14 आ जाएगा, 14 0, और इसमें 4 रह जाएगा। ठीक है, 14 आ गया। नेक्स्ट हम नेक्स्ट टेबल पर जाते हैं। नेक्स्ट टेबल में हम ये वाली रो कैंसिल हो जाएगी, मीन्स F इसमें गया, और इसमें रह गया F1 और F3। इसमें देखते हैं 4 10 14 16 8, और इसमें क्या रह गया 14। ठीक है, इसकी पेनल्टी देखते हैं। फिर से यहाँ पर 4 आ गया शॉर्ट, इसमें 4 आ गया, यहाँ से 6 2, और इसमें क्या आ गया 6। ठीक है, और इसमें हायर कौन सा है ये देखते हैं अब। इसमें हायर आ गया 6, और 6 की देखते हैं शॉर्ट 4 हो गया, यहाँ पर 5 है और यहाँ पर 7 है। इसमें 5 आ जाएगा, ये 5 0 हो जाएगा, और 7 कट कर 2 रह जाएगा। ठीक है, और इसमें ये भी गई, मीन्स ये वाली रो भी गई। नेक्स्ट इसमें F3 रह गई, यो है 10 16 14
इसका जो था इसमें कट हो गया था ना, 1 रह गया था, नहीं यहाँ पर था, यहाँ पर 1 रह गया था, 9 का 1 रह गया था, और ये 1 यहाँ पर आ गया और यहाँ पर आ गया। नेक्स्ट इसमें भी 1 रह गया। हम देखते हैं यहाँ भी 7 है, यहाँ भी 7, इसे कैसे कन्वर्ट करेंगे। देखिए इसमें क्या आ जाएगा, इसका क्या है, इसका 2 आ जाएगा, इसका 1 है, इसका 1 आ जाएगा, इसका 4 है, इसका 4 आ जाएगा। हो गया 7 कंप्लीट यहाँ से, और जे भी कंप्लीट होगा, जे भी 0 होगा, जे भी 0 हो गया, और ये भी 0 हो गया। ठीक है, ये हमारा वैम का सम सॉल्व हो गया। और लास्ट में जो है ये टेबल था, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड टेबल, फोर्थ टेबल, और लास्ट जो टेबल है, जो फुल टेबल है, वो ये बन जाएगा। कैसे बनेगा हम देखते हैं। इसमें कौन सा लिया था, जो F2 था उसका 6 एलोकेशन 8 आई थी यहाँ से, देखो इसमें भी आ गया ना 6 एलोकेशन 8। और जो सेकंड टेबल था उसमें क्या आया था, 4 का 14 आया था। और इसमें भी आ गया 4 का 14, यहाँ पर आया था 4 का 14। ठीक है, यहाँ से ये वाला सॉरी। ठीक है, और लास्ट पे जो थर्ड टेबल था उसमें क्या आया था, 5 आया था, इसमें भी आ गया 4 का 5। और लास्ट टेबल पर जो 10 का 2 आया था, 16 का 1 और 14 का 4, वो जे वाला था जो F3 का था। ठीक है, सारा सम सॉल्व हो गया ऐसे। और लास्ट में जो एलोकेशन है, जैसे 4 × 5 × 4, 8 × 6, 2 × 10, 1 × 16, और लास्ट पे 14 × 4। इसमें सभी में प्लस का साइन आ जाएगा, और एक का आ जाएगा 14 × 4, यहाँ 14 × 4 यहाँ पे आ गया। और इन सब का टोटल करके 216 आंसर निकल आएगा। ये है आपका वैम का सम सॉल्व। आई होप फ्रेंड्स आपको समझ आ गया होगा। थैंक यू सो मच।